हेलो दोस्तों, कैसे हो? आई होप आप सब अच्छे होंगे। दोस्तों ये स्पीकर रिपेयर होने के लिए है, इसमें साउंड का प्रॉब्लम है। मैं जब हम इसके साउंड बढ़ाते हैं तो दोस्तों आवाज़ की कटने लग जाती है, कट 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 करने लग जाता है। तो उसको रिपेयर करते हैं। मैं आपको दिखाता हूँ उसमें किस चीज़ की प्रॉब्लम है। तो मैं आपको एक बार इसको चला के भी दिखा देता हूँ। मैं इसका यहाँ स्विच ऑन कर लेता हूँ। तो देखो लाइट इसमें आ चुकी है। तो मेरे पास पेन ड्राइव हो, तो पेन ड्राइव से मैं इसको चला लेता हूँ। म्यूजिक। देखो दोस्तों ये रीस्टार्ट हो चुका है, दोबारा से रीस्टार्ट हो गया, अभी चला था। तो देखो दोस्तों में साउंड का प्रॉब्लम है, ये इस तरीके से चल रहा है। इसको खोलते हैं और देखते हैं इसमें प्रॉब्लम क्या है। तो इसमें यहाँ पे 4 पेंच लगे हुए होते हैं, ये वाले। तो चारों पेंच खोल लेंगे। तो दोस्तों इसको खोल लिया, देखो मैंने इसका जो कवर था ये उतार लिया। और अभी इसका जो बोर्ड है दोस्तों, इसका बोर्ड खोल लेंगे। दोस्तों मैं इसको चला के देख लेता हूँ एक बार, चलता है कि नहीं। देखो ये अभी भी उसी तरीके से कर रहा है। मैं इसमें पेन ड्राइव लगा के चलाता हूँ और फिर देखते हैं। म्यूजिक। दोस्तों इसमें ये जो प्रॉब्लम है इस तरीके की, इसमें बैटरी लगी हुई है। तो बैटरी को हम चेंज करते हैं। सबसे पहले तो बैटरी चेंज करके देखते हैं प्रॉब्लम सोल्व होती है नहीं, क्योंकि बैटरी भी चार्ज नहीं है। और कस्टमर का कहना है कि कुछ देर तो सही बजता है और कुछ देर के बाद फिर ऐसे करने लग जाता है। तो उसकी बैटरी चेंज करते हैं एक बार और देखते हैं फिर ये साउंड प्रॉब्लम जो है इसमें वो दोबारा से क्रिएट होती है कि नहीं होती। तो दोस्तों आप वीडियो में लास्ट तक बने रहे। दोस्तों बैटरी देखते हैं इसकी चेंज करके। तो ये बैटरी है, इसकी जगह नई बैटरी लगाएंगे। और दोस्तों हमारे पास में ये नई बैटरी है, ये लगाते हैं। ये 2000 mAh की बैटरी। तो दोस्तों देखो अभी इसमें पेन ड्राइव लगा के चला के देख लेते हैं। इनका कौन सा लगा? म्यूजिक। टुकड़ा तू मेरे दिल का, कसूर तो देखो इसमें प्रॉब्लम थी सिर्फ बैटरी की, हमने इसमें बैटरी दूसरी लगाई और ये प्रॉब्लम सोल्व हो चुकी है। ये नई बैटरी हमने इसमें लगाई 2000 mAh की। अगर आपके भी स्पीकर में ऐसी कोई प्रॉब्लम हो दोस्तों, आप उसको आराम से रिपेयर कर सकते हो। आपको जानकारी कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताना। वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को शेयर जरूर करना। थैंक यू दोस्तों वीडियो देखने के लिए।